नॉइस कम करने के लिए भाई तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं, सिर्फ जो माइक है उसमें एक्स्ट्रा कुशनिंग लगाओ। अगर कुशनिंग लगा हुआ है तो एक्स्ट्रा कुशनिंग लगाओ, या फिर कोई कपड़ा उसमें जोड़ लो। और उसके बाद अगर इससे भी काम ना बने, अगर साइड से तुम्हारे मुंह के नीचे से अगर हवा आ रहा है, तुम्हें लग रहा है कि हवा आने पर तो तुम्हें महसूस होगा, तो वो तुम क्या कर सकते हो कि वहाँ पर जो चिन गार्ड है वो चिन गार्ड लगा दो। अगर ना हो तो शायद दुकान में 50-100 के अंदर ही मिल जाता है। मतलब मैंने ज्यादा बोला, मैं वो मैक्सिमम बोल रहा हूँ कि इसके अंदर ही मिल जाएगा। तो ज्यादा तो नहीं लेंगे सिर्फ। तो वो लेके वो चिन के वहाँ पे लगा लो, तो भाई तुम्हारा जो वो है हवा अब या फिर नॉइज जो है वो नहीं आएगा।